हाय एवरीवन, वेलकम टू अमृता's किचन। तो फ्रेंड्स, विंटर स्पेशल रेसिपी में आज आपके लिए लेके आई हूँ वेजिटेबल सूप रेसिपी। ये बहुत ही यम्मी, टेस्टी और हेल्दी होता है और सर्दियों के मौसम में आप इसका यूज कर सकते हैं। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो वेजिटेबल सूप बनाने के लिए मैंने यहाँ पे एक टमाटर को बारीक बारीक काट लिया है, गाजर को भी छोटे छोटे टुकड़ों में काटा है, थोड़ी सी पालक कटी हुई ली है और यहाँ मैंने ली है शकरकंदी, जिसे मैंने अच्छे से छील लिया है, धो लिया है और काट लिया है। एक प्याज को भी छोटे टुकड़ों में काटा है, अदरक लहसुन का पेस्ट, हरी मटर ली है, थोड़ी सी हरी मिर्च ली है। उसके बाद यहाँ लिया है हरा फ्रेश धनिया, कच्ची हल्दी, इसे कद्दूकस करके लिया है। आधा छोटा चम्मच यहाँ मैंने काला नमक लिया है, आप चाहे तो रेगुलर नमक ले सकते हैं। एक बड़ा चम्मच कॉर्नफ्लावर लिया है, आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर लिया है, दालचीनी और 2 लौंग ली है और काली मिर्च पाउडर लिया है। तो चलिए फ्रेंड्स, बनाना शुरू करते हैं हेल्दी वेजिटेबल सूप। सबसे पहले एक पैन में 1 चम्मच तेल डाल देते हैं। बहुत ज़्यादा तेल का यूज़ नहीं करना है। इसमें राई और ज़ीरा डाल के अच्छे से तड़कने देते हैं। अब हम इसमें डाल देंगे दालचीनी और 2 लौंग, साथ ही काली मिर्च पाउडर भी डाल देते हैं। इन सबको अच्छे से इसमें फ्राई कर लेते हैं। जब ये अच्छे से फ्राई हो जाए तब हम इसमें डाल देंगे प्याज छोटे टुकड़ों में कटी हुई, हरी मिर्च आपके अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा ले सकते हैं, कच्ची हल्दी कद्दूकस की हुई और अदरक और लहसुन का पेस्ट। इन सब चीज़ों को अच्छे से हमें इसमें भून लेना है। जब ये अच्छे से भून जाए तब हम इसमें डाल देंगे हरी मटर और इन्हें भी अच्छे से फ्राई कर लेते हैं। इस तरीके से हमें इसे भी अच्छे से फ्राई कर लेना है। हरी मटर भी अच्छे से फ्राई हो चुकी है। तो अब हम इसमें डाल देते हैं गाजर छोटे छोटे टुकड़ों में कटी हुई, टमाटर, साथ ही शकरकंदी भी डाल देते हैं जो हमने छोटे टुकड़ों में काट रखी है। इन सब चीज़ों को भी हमें हल्का फ्राई कर लेना है। ये देखिए इस तरीके से। तो इन सब चीज़ों को अच्छे से मिलाते हुए फ्राई कर लेते हैं और बाद में हम इसमें डाल देंगे कटी हुई पालक। हमें पालक को लास्ट में डालना है। अच्छे से इसे भी मिक्स करते हैं। इसमें डाल देते हैं काला नमक, आप चाहे तो रेगुलर नमक डाल सकते हैं, हल्दी पाउडर भी डाल देते हैं। अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। अब हम इसमें डाल देते हैं 1 कप पानी और अच्छी तरीके से इसे मिक्स कर लेते हैं। तो अब हम इसे ढक के रख देते हैं 2-3 मिनट के लिए लो मीडियम फ्लेम पे, ताकि अच्छे से पक जाए। और अब हम ले लेते हैं कॉर्नफ्लावर 1 बड़ा चम्मच, इसे एक बाउल में ले लेते हैं और इसमें डाल देते हैं थोड़ा सा ठंडा पानी। हमें ठंडे पानी में ही कॉर्नफ्लावर को मिक्स करना है और अच्छी तरीके से इसे मिक्स करना है ताकि इसमें कोई लम्स ना रहे। तो ये देखिए, आप देख सकते हैं अच्छे से मैंने कॉर्नफ्लावर और पानी को मिक्स किया है। ये देखिए कोई लम्स भी नहीं है और 2 से 3 मिनट हो चुके हैं। तो हम चेक कर लेते हैं। ये देखिए वेजिटेबल्स पके हैं या नहीं, ये हम चेक करते हैं। तो ये देखिए मैं पहले गाजर चेक कर लेती हूँ। ये देखिए आपको दिखा देती हूँ, गाजर अच्छे से पक चुकी है, मतलब कि वेजिटेबल्स बिल्कुल तैयार हो चुके हैं। तो बस इसी वक्त हमें इसमें डालना है कॉर्नफ्लावर वाला पानी, जिसमें हमने कॉर्नफ्लावर मिला दिया है। तो इसमें हम सारा पानी डाल के इसे मिक्स कर लेते हैं। लो मीडियम फ्लेम पे ही हमें इसे चलाते हुए पकाना है जब तक कि ये गाढ़ा ना हो जाए, इसमें एक बॉईल ना आ जाए। तो ये देखिए अच्छे से मिक्स किया है। अब हम इसमें डाल देते हैं 1 चम्मच चीनी, इससे बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है और बच्चों को ये बहुत अच्छा लगता है। और हरा फ्रेश धनिया भी डाल देते हैं और अच्छी तरीके से इसे मिक्स कर लेते हैं और लो मीडियम फ्लेम पे ही इसे हम पका लेते हैं जब तक ये थोड़ा गाढ़ा ना हो जाए। तो ये देखिए हल्का ये गाढ़ा हो चुका है, बिल्कुल तैयार है हमारा वेजिटेबल सूप। आप देख सकते हैं इसकी कंसिस्टेंसी, आपको दिखा देती हूँ। ये देखिए बिल्कुल ऐसे ही हमें सूप बनाना है। ये बहुत ही यमी लगता है फ्रेंड्स। ये देखिए, तो हमारा हेल्दी वेजिटेबल सूप बिल्कुल तैयार है। तो चलिए इसे गर्मा गर्म सर्व करते हैं और आप इसे गर्मा गर्म ही इसका सेवन कर सकते हैं। ये बहुत ही यमी लगता है फ्रेंड्स। और आपको अगर सर्दी हो, बुखार हो, खांसी हो, कफ हो, आप किसी भी वक्त इसका सेवन कर सकते हैं। सर्दियों में आप इसका यूज़ ज़रूर कीजिए और मेरी रेसिपी आप सबको कैसी लगी ज़रूर बताइएगा।
और जो भी न्यू व्यूअर्स मेरी रेसिपीज देख रहे हैं मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। तो फ्रेंड्स, ये सूप आप बच्चों को भी दे सकते हैं, बच्चों को भी ये बहुत अच्छा लगता है। इसकी कंसिस्टेंसी आप देख सकते हैं, बहुत ही यमी टेस्टी ये गर्मा गर्म सूप है फ्रेंड्स। तो फिर मिलते हैं फ्रेंड्स बहुत ही हेल्दी, यमी और टेस्टी रेसिपी के साथ। आप सबको हैप्पी विंटर, बाय बाय, टेक केयर।